मैं सुजीत सरगम आप सभी को दिल से प्रणाम और छोटे को दिल से आशीर्वाद। लॉकडाउन के बाद हम आए हैं एम्बियंस मॉल, जो कि दिल्ली में वसंत कुंज में है। बहुत ही अच्छा मॉल है, बहुत ही बड़ा है, बहुत ही सुंदर भी है। तो देख रहे हैं दोस्तों, आप इधर भी दिखाएंगे मैं एम्बियंस मॉल, जो देख सड़क के मेन रोड के किनारे हैं। बहुत ही अच्छा है, यहाँ पे पेड़ भी बहुत अच्छा लगे हैं और डेकोरेशन भी बहुत अच्छा हुआ है। यहाँ पे हम कई बार आए हुए हैं, बट मैंने सोचा कि एक आप लोगों के लिए ब्लॉग बना दूँ। दोस्तों ये है एंट्री गेट, बहुत ही अच्छा बनाया हुआ है। चलते हैं अंदर की ओर। ये बहुत ही सुंदर, अति सुंदर है। आप दिल्ली आए तो ज़रूर आए एक बार एम्बियंस मॉल वसंत कुंज में। दोस्तों मैं दिल्ली में रहता हूँ और आज से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ न्यू जगह के ब्लॉग दिखाएंगे आपको, वीडियो दिखाएंगे आपको। बहुत ही अच्छे जगह पे मैं जाता रहता हूँ अपने शूट के लिए, अपने काम से। तो आज के दिन से मैं नए वीडियो लाएंगे आप लोगों के सामने, और जहाँ आपको पसंद है वो कमेंट में जरूर दिखाएं कि भैया आप यहाँ का वीडियो दिखाएं, तो मैं दिखाने की कोशिश करूँगा आपको। अब हम आ गए हैं एम्बियंस मॉल के अंदर। कोरोना की वजह से बहुत ही कमी हुई है, तो दोस्तों आप लोग को दिखाते हैं, थोड़ा दिखा के नज़ारा देख रहे हैं। आपको दिखाई दिए हैं और आगे चलते हैं, थोड़ा कुछ खा भी लेते हैं, उसके बाद में आपसे फिर बात करते हैं। गाइस अब हम आ गए हैं DLF मॉल, जो कि एम्बियंस मॉल के बगल में ही है। और यहाँ पे देखिए कितना अच्छा नज़ारा है दोस्तों। देखिए इधर देखिए, बहुत ही खूबसूरत है यहाँ की नज़ारा। और अभी हल्की हल्की हवा चल रही है, तो चलते हैं एक बार दिखाते चलिए। अब हम आ गए हैं DLF हॉल, मैगडी के अंदर आ गए हैं। अब हम खाने के लिए बर्गर, फ्रेंच फ्राइज और रोल बनाए हैं। और तो हम आप खाते हैं, फिर खाने के बाद फिर आप लोगों को और अलग अलग वीडियो बना के दिखाएंगे।